5 टाइप्स ऑफ साउंड इफेक्ट्स जो ऑलमोस्ट सारे बड़े बड़े क्रिएटर्स अपनी वीडियोस के अंदर यूज करते हैं। तो सबसे पहले आप ये साउंड सुन लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कैसे आप ये साउंड यूज कर सकते हो अपनी वीडियोस के अंदर और अपनी वीडियो को वायरल कर सकते हो। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको ये साउंड अपनी वीडियोस के अंदर यूज करने हैं। सबसे पहले आपको अपने इंसॉर्ट ऐप को ओपन कर लेना है, उसके बाद अपने म्यूजिक के ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद इफेक्ट्स पे क्लिक करोगे, उसके बाद देख सकते हो कितने सारे यहाँ पे ऑप्शन है आपको सुनने के लिए मिल रहे हैं प्रॉपर। आप ये इफेक्ट यहाँ से यूज कर सकते हो अपनी वीडियोस के अंदर। अगर आप ये इफेक्ट यूज करते हो तो आप अपनी वीडियो को अच्छी खासी एडिट कर सकते हो। बाकी ऐसी वीडियोस के लिए मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करो।